महकमा मौसमियात के मुताबिक तेलंगाना में आइंदा 3 दिनों तक हल्की से औसत बारिश होने का इम्कान है। बताया गया है कि 30 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चल सकती हैं। जुमा के रोज मुत्तहदा आदिलाबाद, निजामाबाद, संगारेड्डी और मेदक अजला में बारिश होने का इम्कान है। हफ्ते के दिन मुत्तहदा आदिलाबाद, निजामाबाद, मेदक, जगतियाल, सिरसिल्ला और जनगांव अजला में बारिश मुतवक्को है। इतवार के रोज मुत्तहदा आदिलाबाद, निजामाबाद, मेदक, जगतियाल, सिरसिल्ला, भूपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री कोत्तागुडम और जनगांव अजला में बारिश की पेशकयासी की गई है। महकमा मौसमियात ने कई अजला के लिए येलो अलर्ट भी जारी कर दिया।